हेलो फ्रेंड्स, ये मेरे पास है ओप्पो का A15 सेट A15। इसे जब हम चार्जिंग लगाते हैं तो ये चार्जिंग हिलती है, कभी लग गई, हिल गई। अब इसे जब पकड़ के रखते हैं साइड में तब जाके सही चलता है, नहीं तो नहीं चलता। एक्चुअली इसका अभी डिस्प्ले टूटा हुआ, नहीं तो मैं चेक करवा देता। डिस्प्ले भी डालनी है और चार्जिंग की प्रॉब्लम भी है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसके लिए आपको सेट ओपन कर लोगे तो सही है, नहीं ओपन कर सकते तो मैं आपको वैसे ही बता दूंगा कैसे करते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये जो चार्जिंग जैक है बिना इसे चेंज किए मैं रिपेयर करके दिखाता हूँ कैसे करते हैं। अगर आप ओपन कर लें तो अच्छा है, नहीं ओपन कर सकते तो आप देख लीजिए कैसे करते हैं। ये जो चार्जिंग जैक है ये रहा। तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा डस्ट हो जाती है और इसकी जो पिन है, चार्जिंग की पॉइंट है, उसके ऊपर डस्ट जमा हो जाती है। तो मैं बताता हूँ इसे क्लीन कैसे करना है। जब हम इसे क्लीन कर देंगे तो चार्जिंग बिल्कुल एक्यूरेट प्रॉपर होगा। ये देख सकते हैं, इसमें से डस्ट निकलेगी, कितनी डस्ट निकलती है ये देखिए। और ये चार्जिंग जैक में से ये देखिए, ये ऐसे आप बिना ओपन किए भी कर सकते हैं, मगर थोड़ा ध्यान से करना पड़ता है। ये देख सकते हैं आप। ये देख सकते हैं, ये डस्ट कितनी निकल रही है इसमें से। और ये जो डस्ट है वो ग्रीन कलर की भी निकल रही है, थोड़ी सी ग्रीन हुई पड़ी है। ये ग्रीन होने का कारण ये है कि इसमें जंगार लग रहा है जैक में, जंगार या जर आप जो भी कहते हैं वो लग रहा है। उसके कारण ये प्रॉब्लम आ रही है, जिसके कारण कि आपके चार्जिंग स्लो भी करता है। हिलता तो है ही, चार्जिंग बहुत स्लो धीरे धीरे चार्ज करता है। चार्जिंग स्लो की प्रॉब्लम आती है इसमें। जब ये क्लीन हो जाएगा, जैक साफ़ हो जाएगा, तो आपकी चार्जिंग स्लो की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाएगी और ये हिलने की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। अब ये देख सकते हैं, जैक क्लीन तो हो गया है, मगर अभी भी इसमें नुक्स है। जैक साफ़ हो गया मगर अभी इसकी क्लीनिंग करनी ज़रूरी है। इसमें 5 पिन होते हैं, एक फर्स्ट और एक लास्ट। दोनों को अच्छे से साफ़ कर दें। जो उसकी पत्ती होगी उसके ऊपर ब्लेड, आपके पास सर्जिकल ब्लेड है तो सर्जिकल ब्लेड, या कुछ और है तो उससे साफ़ कर दें फर्स्ट और लास्ट पिन। इसमें ये देख सकते हैं, इसमें ये वाली फर्स्ट पिन है और ये वाली लास्ट पिन है, ये वाली। इसे अच्छे से साफ़ कर लें। फर्स्ट पिन पे ऐसे ऐसे जैसे मसाज करते हैं वैसे वैसे हल्की सी पिन में रगड़ डाल दें, और लास्ट वाली पिन में भी। और फिर ब्रश से अच्छे से साफ़ कर लें।
अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल ये साफ़ हो गया बिल्कुल। पहली पिन और लास्ट पिन साफ़ हो गई। तो अब ये चार्जिंग जैक पे ये चार्जर नहीं लग रहा था, इसमें अब जैक भी आसानी से जाने लग गया। पहले इसके अंदर जा नहीं रहा था, ओपन ही रह रहा था। ये देख सकते हैं आप डस्ट कितनी निकली है इसमें से, ये सारी डस्ट इसमें से चार्जिंग जैक में से निकली है। ये देख सकते हैं। और अब मैं आपको लगा के चार्जिंग दिखाता हूँ, और उसका ये भी साफ़ कर लें। देख सकते हैं चार्जिंग करने लग गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।